ओए मेरे मगरमच्छ सुन, तुम्हारी मम्मी से पूछा, उन्होंने बताया कि तुम सिर्फ कॉलेज जाते हो। मेरे बाबू ने थाना थाया। तो ये लड़कियों को धोखा देने की क्लासेस घर में चलती है, कॉलेज से सीख कर आते हो। मेरी फुलझड़ी सुनो, मेरे बापू ने थाना थाया। ये डायलॉग तुम्हारा है, इसे हमारा मत बताओ। और बात रही धोखा देने की, तो ये हमने तुमसे ही सीखा है। हमारे कॉलेज का झूठा नाम मत लगाओ।